हाय फ्रेंड्स। आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ हाउ टू टर्न ऑफ कीबोर्ड साउंड, मतलब फ़ोन में कैसे टच साउंड को बंद किया जाए। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप न्यू व्यूअर्स है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। में टच साउंड को लेकर थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। अगर हमारे पास में कोई बैठा है और अगर हम लोग टाइपिंग करें तो उसका साउंड से इरिटेशन फील होता है सामने वाले को, तो इस साउंड को बंद करना बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, पहले आप सेटिंग में जाइए। तो आप सेटिंग में जाइए अपना फ़ोन का, फिर उसके बाद ये साउंड है, साउंड पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके ये जो है इसको हम नीचे करेंगे तो दिखाई देगा, देखिए डायल पैड टोन, स्क्रीन लॉकिंग टोन, चार्जिंग साउंड, टच साउंड, वाइब्रेट ऑन टैप। जो भी आपको करना है, मतलब हम तो टच साउंड को बंद करने वाले हैं तो टच साउंड को क्लिक कर कीजिएगा तो टच साउंड बंद हो जाएगा। आप अगर स्क्रीन लॉकिंग साउंड बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पे टच कीजिए, ऑन कर दीजिए। मेरा तो ऑन हुआ था, ऑन कर दिए। उसके बाद जो भी है वाइब्रेट ऑन टैब, इसको भी ऑन कर सकते हैं तो आपका साउंड जो है बंद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।